Subscribe to our channel, press the bell icon and never miss an update from Latestly. दोनों अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है। हम लोग इनको जेल भेज रहे हैं। इनकी कीमत बताया जा रहा है करोड़ों रुपए की है। थाना इंदिरापुरम पुलिस को एक इन्फॉर्मेशन थी मुखबिर के द्वारा, जिस द्वारा बताया गया था इंस्पेक्टर इंदिरापुरम को कि दो लड़के हैं जो कि हमारी दुर्लभ प्रजाति के जो उल्लू हैं उनका तस्करी में लगे हुए हैं। क्योंकि दीपावली का त्यौहार है और दीपावली के त्यौहार में उल्लू के बलि देने की एक कुप्रथा है तांत्रिकों के द्वारा, जिसकी तस्करी का एक सीधा एक अंदेशा था। चेकिंग के दौरान दो लड़के पकड़े गए हैं। उनके पास से 5 जो प्रतिबंधित प्रजाति के जो उल्लू हैं वो बरामद हुए हैं। दोनों अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है। हम लोग इनको जेल भेज रहे हैं। इनकी कीमत बताया जा रहा है करोड़ों रुपए की है।